मुंबई बारिश लाइव। कई इलाकों में भरा पानी, जाम में फंसे मुंबई कर। मुंबई में सोमवार मंगलवार की दरमियानी रात से लगातार बारिश हो रही है। कामकाजी लोगों को टिफिन पहुंचाने वाले डब्बा वालों ने भी आज काम न करने में असमर्थता जताई है। आपदा प्रबंधन इकाई के एक अधिकारी ने कहा कि दमकल कर्मी और अन्य एजेंसियां मलबे को साफ करने के काम में जुट गई हैं। पश्चिम रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी रविंदर भाकर ने बताया कि ओवरहेड इक्विपमेंट क्षतिग्रस्त हो गया और इसे ठीक करने के लिए इंजीनियरों का एक दल काम पर लग गया है। मुंबई में ब्रिज गिरने के बाद 3 किलोमीटर लंबा जाम लग गया है। ऑफिस जाने वाले परेशान हैं। बताया जा रहा है कि हार्बर रेल सेवा ठप है। वहीं बांद्रा से आगे की लोकल भी बंद है। पश्चिमी रेलवे की कई ट्रेनें रोकी गई। भारी बारिश से मुंबई एयरपोर्ट पर विमानों की आवाजाही प्रभावित हुई है।